उज्बेकिस्तान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने बुधवार को बताया कि समरकंद में कम से कम 18 बच्चों की कथित रूप से भारत में बने सिरप पीने से मौत हो गई है। डॉक वन मैक्स नाम के इस सिरप को नोएडा की कंपनी मैरियन बायोटेक ने बनाया था। इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित खबर के मुताबिक उज्बेकिस्तान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने इस मामले में बयान जारी करके कहा है कि इस सिरप को लैब टेस्टिंग के दौरान इसमें दूषित पदार्थ एथिलीन ग्लाइकोल की मौजूदगी की पता चला है। ये बताया गया है कि बच्चों ने डॉक्टरी सलाह के बगैर इसे भारी मात्रा में इसका सेवन किया था, इस वजह से भी मौत हुई है। भारत ने उज्बेकिस्तान में 18 बच्चों की मौत को नोएडा स्थित दवा निर्माता सिरप से जोड़ने के दावे के बाद इसकी जांच शुरू कर दी है।